आपके हिचकी के पीछे का रहस्य उजागर। ये क्यों आती हैं और इन्हें कैसे रोका जाए? हिचकी आपके डायफ्राम के अनैच्छिक संकुचन के कारण होती है। ये वो मांसपेशी है जो आपको सांस लेने में मदद करती है। जब ये अचानक सिकुड़ती है तो आपके वोकल कॉर्ड बंद हो जाते हैं और वो अलग सी हिक की आवाज आती है। लेकिन ऐसा क्यों होता है? ये जल्दी जल्दी खाने, सोडा पीने या अचानक तापमान बदलने से भी हो सकता है। कभी कभी ये आपके शरीर का आपको आराम से रहने का इशारा देने का तरीका होता है। मजेदार बात, क्या आप जानते हैं कि हिचकी का सबसे लंबा रिकॉर्ड 68 साल का है? तो अगली बार जब आपको हिचकी आए तो याद रखें कि ये बस आपका डायफ्राम आपके साथ थोड़ा मजाक कर रहा है। और अगर आप इन्हें रोकना चाहते हैं तो अपनी सांस रोककर देखें या धीरे धीरे एक गिलास पानी पिएं। उत्सुक रहें और ऐसे ही सवाल पूछते रहें। अगले वीडियो में मिलते हैं।